विधानसभा का, जहां पर कोडीन कफ सिरप के मुद्दे पर यहां हंगामा मचा हुआ है। इनके पास नकारात्मक सोच के अलावा कोई एजेंडा नहीं है, केवल निगेटिविटी फैलाना, केवल समाज में गुमराह करना। इनका एजेंडा है गुमराह करना। एक भी मौत कोविड कफ सिरप से नहीं हुई, एक भी मौत नहीं। चलिए बैठिए। आपका नोटिस हमने लिया है। आपका नोटिस आपने देखिए, आपने नियम 56 में नोटिस दिया है। वो सब करेंगे। अभी जवाब आएगा तो आप लोगों को पूरी जानकारी मिलेगी। नहीं, आपने दिया ना, आपकी सुनेंगे। आप चलो अपनी स्थान के ऊपर, प्रश्नकाल चलने दीजिए। प्रश्नकाल के बाद जिस समय उसका समय आएगा तो सुनेंगे, सरकार जवाब देगी। जो आप तथ्य लेकर आए हैं वो वास्तविकता सरकार आपके सामने रखेगी। आप लोग चलो प्लीज। अगर आपने चर्चा करानी है तो अब बैठो। अगर आपने सिर्फ एक तरफा बात करनी है तो वो बात उचित नहीं है। मैं आप लोग चलो प्लीज, आप लोग अपने स्थान पर चलो। माननीय नेता प्रतिपक्ष, आप इनको बोलो चलो, हम सुनेंगे आपकी बात, हम सुनेंगे। आप इस पर चर्चा मांग कर लीजिए, खत्म हो जाए। आप अपने विषय तो आए पहले। नहीं, हम कहते हैं, लेकिन आप माननीय अध्यक्ष जी इस पर चर्चा कराने की बात। देखिए, आप कोई विषय बताओगे, उसके बाद सरकार अपना पक्ष रखेगी। आपका विषय आएगा, सरकार पक्ष रखेगी। उसके बाद अगर मैं समझूंगा कि जवाब सही तरीके से नहीं आया तो फिर मैं उसके ऊपर चर्चा कराने के लिए भी सोचूंगा, लेकिन अभी वो समय नहीं है।